दोस्तों आज हम लोग करने जा रहे हैं 70,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड। दोस्तों मेरा तबीयत थोड़ा सा ख़राब है, इसलिए साउंड को लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों बैठे बैठे क्या करेंगे, करना है कुछ काम। शुरू करो पीसी बिल्ड, लेके अपना फेवरेट गेम का नाम। दोस्तों मेरा फेवरेट गेम है एसएसएन क्रेडिट, क्योंकि वहाँ पे जो फाइटिंग स्टाइल है मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए दोस्तों आज का पीसी बिल्ड शुरू करते हैं। दोस्तों आज के पीसी बिल्ड पे खास ये है कि हम लोग यूज़ करने वाले हैं i5-8400 को। दोस्तों अगर आप i5-8400 को लेके पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे एमडी कंप्यूटर पे स्टॉक अवेलेबल नहीं है, लेकिन सेम प्राइस पे वेदांत कंप्यूटर पे आपको अवेलेबल स्टॉक के साथ ये मिल जाएगा। उसका दाम होगा सिर्फ और सिर्फ 13,700 रुपये। तो बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट पे 6 कोर 6 थ्रेड मिल जाएगा और यहाँ पे बहुत सारा पावर आपको देखने को मिल जाएगा। ये बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है इन टर्म्स ऑफ गेमिंग, लेकिन यहाँ पे इस पीसी बिल्ड पे एक ही ड्रॉबैक है जो है हमारा मदरबोर्ड। फिलहाल के लिए थाईलैंड पे तो बहुत सारा मदरबोर्ड बिक रहा है, जैसे कि H370, B360, H310 ऐसा मदरबोर्ड थाईलैंड पे बिक रहा है, लेकिन अभी तक ये इंडिया पे नहीं आया है। सो यहाँ पे चीप मदरबोर्ड मिलना पॉसिबल नहीं है, लेकिन यहाँ पे Z370 चिपसेट लगा हुआ मदरबोर्ड 11,000 पे आप ले सकते हो विद अवेलेबल स्टॉक के साथ। यहाँ पे एमडी कंप्यूटर पे ये निकल के आया है। दोस्तों यहाँ पे Z370 लेने का फ़ायदा आपको क्या क्या मिलेगा, चलिए उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लगा सकते हैं 2 GPU को, और यहाँ पे जो PCI Express 16X का स्लॉट है दोनों के दोनों पे ही 3.0 है। सो दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, आप यहाँ पे AMD का क्रॉस फायर भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और दोस्तों यहाँ पे सबसे बढ़िया बात है, इस मदरबोर्ड के साथ 4 रैम आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट सबसे बढ़िया बात जो मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, दोस्तों यहाँ पे 6 SATA पोर्ट है, ठीक है। तो 6 SATA पोर्ट को आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, आप यहाँ पे मेरा आइडिया ले सकते हैं। जैसे कि मैं एक पे लगाऊंगा DVD राइटर, दूसरे पे लगाऊंगा अपना हार्ड ड्राइव, तीसरे पे लगाऊंगा अपना पुराना वाला हार्ड ड्राइव, चौथे पे लगाऊंगा एक SSD, और एक पोर्ट को छोड़ दूंगा फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए, और एक पोर्ट को बाहर निकल के रखूंगा। क्योंकि बहुत टाइम ऐसा होता है कि दोस्त का हार्ड डिस्क मैं लेके आता हूँ, लेके आने के बाद वहाँ से गेम कॉपी करके अपने हार्ड ड्राइव पे रखता हूँ, तो एक पोर्ट बाहर भी छोड़ देता हूँ। तो दोस्तों ऐसे में 5 पोर्ट यूटिलाइज आराम से कर सकता हूँ और एक फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए रख रहा हूँ। मतलब ये जो मदरबोर्ड है ये पूरी तरह से फ्यूचर प्रूफ है। आप कितना सारा हार्ड ड्राइव लगाना चाहते हैं, अगर आप 6 हार्ड ड्राइव लगाना चाहते हैं, आप SSD नहीं लगाएंगे, आप DVD राइटर नहीं लगाएंगे, तब भी आप 6 के 6 हार्ड ड्राइव यूज़ कर सकते हैं। मतलब ये बहुत ही बढ़िया एक मदरबोर्ड होगा। और इसके साथ साथ जो कॉम्पोनेंट होता है, कॉम्पोनेंट बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि ये महंगा मदरबोर्ड है। कम कीमत मदरबोर्ड के उलट यहाँ पे बहुत सारा सेंसर होगा जो कि आपका टेम्परेचर अच्छी तरह से सेंस कर पाएगा, और बहुत सारा टेक्नोलॉजी यहाँ पे इन्वॉल्व होगा। आप यहाँ पे ऑनलाइन बायस अपडेट कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो मदरबोर्ड है, इस मदरबोर्ड से आप 4K आउटपुट ले सकते हैं बाय यूजिंग HDMI। तो ये बहुत ही अच्छा बात है दोस्तों। मतलब दोस्तों सीधा सीधा बात है, प्रीमियम मदरबोर्ड के साथ प्रीमियम फीचर भी आता है, इसीलिए इसका दाम इतना ज़्यादा है। चलिए दोस्तों मदरबोर्ड के बारे में बहुत सारा बात हो गया, अभी चलते हैं हम लोग अपने पावर सप्लाई की ओर। देखिए दोस्तों मैं 80+ सर्टिफिकेशन का एक बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। ये वाला फ़ैन नहीं, मतलब फ़ैन, मतलब आप समझ गए हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। दोस्तों मैं 80+ सर्टिफिकेशन सबको रिकमेंड करना चाहता हूँ। यहाँ पे दोस्तों 80+ सर्टिफिकेशन के साथ ये आएगा, और ये 450 वाट का पावर सप्लाई है। इसका दाम आप देख सकते हैं 2385, मतलब 2400 रुपया इसका दाम है। आप चाहे तो कम कीमत वाला पावर सप्लाई भी ले सकते हैं, आप चाहे तो 450 वाट 1000 रुपये वाला भी पावर सप्लाई ले सकते हैं, ये आपका चॉइस होगा, ठीक है। 450 वाट का पावर सप्लाई विद केस अगर आप कम कीमत वाला लेना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे 1500 रुपये में आराम से आप कैबिनेट प्लस 450 वाट पावर सप्लाई ले सकते हैं। लेकिन वो मेरा रिकमेंडेशन कभी नहीं रहता है, लेकिन कुछ हालात में वो भी अच्छा है। लेकिन मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप 80+ सर्टिफिकेशन के साथ जाइए। कूलर मास्टर की तरफ से ये वाला पावर सप्लाई अवेलेबल है, आप इसको बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। और दोस्तों अगर केस लेना चाहते हैं, जैसे कि मेरा रिसेंट एक प्रोजेक्ट मैं जिसके ऊपर सोच रहा हूँ, मैं जो पीसी बिल्ड करके आपके सामने दिखाऊंगा, उस पर मैं सोच रहा हूँ कि ये वाला कैबिनेट यूज़ करूँ। ये कूलर मास्टर की तरफ से Elite 130 है, ठीक है। ये बहुत ही कॉम्पैक्ट केस है जहाँ पे आप फुल साइज ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हैं। ये सबसे बढ़िया बात है इस केस का। तो दोस्तों आने वाले दिनों पे वो पीसी बिल्ड करके मैं आपके सामने लाऊंगा। फिलहाल के लिए अभी ये कब अवेलेबल होगा, ये आउट ऑफ स्टॉक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे 450 वाट का पावर सप्लाई चीप वाला लेते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा पैसा सेविंग होगा, और बाद में हम लोग जैसे कि रिक्वेस्ट किया गया था इस बिल्ड के लिए, हम लोग यहाँ पे बढ़िया वाला मॉनिटर ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम लोग बढ़ते हैं ग्राफिक कार्ड की ओर। दोस्तों अगर हाल फिलहाल की बात करें, लास्ट जो पीसी न्यूज़ आया था इस वीडियो से पहले, मतलब पीसी न्यूज़ 6, उस पर आप देख सकते हैं कि ग्राफिक कार्ड का प्राइस थोड़ा सा ऊपर उठ चुका है। तो दोस्तों अभी तक तो मेरे पास कोई खबर नहीं
नहीं है कि ग्राफिक कार्ड का प्राइस कब डाउन होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे Zotac का 1060 मतलब GTX 1060 6GB मिनी वाला जो है उसका प्राइस यहाँ पे AMD कंप्यूटर पे निकल के आया है 26,700 रुपीज़। दोस्तों यहाँ से आप बहुत ही आसानी से ले सकते हैं, बहुत ही कम दाम पे यहाँ पे ये मिल रहा है। और दोस्तों मैं दूसरा बात ये कहना चाहता हूँ, मेरे बात के ऊपर विश्वास मत कीजिए, आप दूसरे IT साइट्स पे भी चेक कीजिए प्राइस, और उसके साथ साथ दोस्तों अपने लोकल मार्केट में भी प्राइस चेक करिए। यहाँ पे कुछ नहीं कहा जा सकता है कि कहाँ पे कम दाम पे आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगला कंपोनेंट है हमारा सबसे प्यारा हार्ड ड्राइव, जो कि 3,000 रुपये से भी कम दाम पे मिल रहा है। WD 1 TB ब्लू हार्ड ड्राइव, यहाँ पे आप देख सकते हैं 2940 मतलब 3,000 से भी कम दाम पे मिल रहा है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे हम लोग अभी रैम की ओर जाना चाहते हैं। दोस्तों रैम की ओर अगर आप जाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हमारा बजट कम है 70,000 रुपीज़, 70,000 रुपीज़ पे अगर हम लोग मॉनिटर भी लेना चाहते हैं फुल HD, तो दोस्तों यहाँ पे आपको 8 GB रैम के साथ जाना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आप मॉनिटर नहीं लेना चाहते तो दोस्तों यहाँ पे आप 16 GB रैम के साथ बहुत ही आसानी से जा सकते हैं, आपके बजट पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा। दोस्तों जैसे कि हम लोग 8 GB रैम के साथ जा रहे हैं विथ हमारा जो पावर सप्लाई है वो पावर सप्लाई कम कीमत वाला ले रहे हैं, और अगर हम लोग पावर सप्लाई कम कीमत के साथ साथ अगर केस भी कम कीमत वाला लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे बढ़िया सा एक मॉनिटर हम लोग ले सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे आसूस की तरफ से एक मॉनिटर लाना चाहता हूँ, फुल HD मॉनिटर, 1 मिलीसेकंड इसका रिस्पॉन्स टाइम है, और यहाँ पे आपको 75 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, मतलब 75 फ्रेम देख सकते हैं इस मॉनिटर को यूज़ करके। और दोस्तों इसका प्राइस है 8,700 रुपीज़। दोस्तों यहाँ पे बहुत ही बढ़िया इसका रेटिंग यहाँ पे देखने को मिला है। और दोस्तों अगर हम लोग दूसरे मदरबोर्ड की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे IPS पैनल एक मिल जाएगा आपके लिए आसूस की तरफ से, 5 मिलीसेकंड का इसका रिस्पॉन्स टाइम होगा, फुल HD होगा, और इस पे बेजल लेस होगा, मतलब फ्रेम लेस होगा। इसका जो डिस्प्ले है वो फ्रेम लेस है, मतलब इसका जो बेजल है बहुत ही मिनिमम है। इस पे 60 हर्ट्ज आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों, और इसका प्राइस है 9,400 रुपये। दोस्तों अगर आप दूसरे कुछ ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे BenQ का मॉनिटर निकल के आया है, BenQ का मॉनिटर जिसपे होगा 5 मिलीसेकंड का रिस्पॉन्स टाइम, फुल HD, और उसके साथ साथ होगा ये VA पैनल, इस पे 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको मिल जाएगा, और इसका प्राइस है 7,150 रुपया। दोस्तों अगर आप यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आप जानना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे AOC की तरफ से एक दूसरा मॉनिटर निकल के आया है, जैसे कि आप देख सकते हैं 21 इंच 70 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, और यहाँ पे TN पैनल मिल जाएगा आपको 5 मिलीसेकंड रिस्पॉन्स टाइम के साथ, और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे। तो दोस्तों यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन मैं यही कहना चाहता हूँ, यहाँ पे जो 1 मिलीसेकंड वाला है उसके साथ आप जा सकते हैं, 75 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा आपको 8,700 रुपये में। और दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं VA पैनल, TA पैनल, IPS पैनल ये सब क्या है, तो इसके ऊपर मैं एक छोटा सा वीडियो लाऊंगा, आपको वहाँ से थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों फिलहाल के लिए मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, IPS पैनल अगर आपके मॉनिटर पे हुआ तो दोस्तों वहाँ पे पिक्चर क्वालिटी बहुत ही जबरदस्त देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसी के साथ हुआ हमारा PC बिल्ड कंप्लीट। आप क्या सोचते हैं इस PC बिल्ड के बारे में नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। और दोस्तों हमेशा की तरह मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, अगर आपके पास कुछ PC बिल्ड का रिक्वेस्ट है आप ज़रूर कीजिए। अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं लेटेस्ट प्राइस के साथ PC बिल्ड, तो मैं वो भी करने के लिए राजी हूँ। दोस्तों सिर्फ आप रिक्वेस्ट करके देखिए मैं करता हूँ कि नहीं। दोस्तों फिलहाल के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना मत भूलिएगा, अगर नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड हैव ए नाइस डे।